भाई अभी हम जा रहे हैं बम्बई के लिए। और भाई ट्रेन का चाय पी के कैसा लगा भाई? अच्छा, ये 10 रुपये में क्या चाहिए? 10 रुपये, सही बात है भाई, 10 रुपये में दूध मिल जाएगा। कुछ निकल रहा है भाई बम्बई के लिए। बम्बई नहीं चलते हैं तो आपको पूरा दिखाते हैं भाई क्या माहौल है बम्बई का भी। अभी का एसी का टिकट लिए थे भाई, और ये जो टावल वाला है फुल यूज़ कर रहे हैं भाई।